खबर मिर्जापुर से आ रही है, जहां नेशनल हाईवे 35 पर सनबीम स्कूल नारायणपुर के पास अंडरपास से लगी बदहाल सर्विस लेने की समस्या को प्रमुखता से उठाए जाने के बाद नेशनल हाईवे के अधिकारियों ने मामले का संज्ञान लिया है। समस्या का संज्ञान लेते हुए संबंधित टीम ने मौके पर पहुंचकर सर्विस लेन की मरम्मत कार्य की शुरुआत करा दी गई है। लंबे समय से धूल मिट्टी और बारिश के बाद कीचड़ की समस्या से जूझ रहे स्कूली बच्चों, अभिभावकों और राहगीरों को इससे राहत मिलने की उम्मीद है। स्थानीय लोगों ने समस्या पर तत्काल संज्ञान लेकर कार्यवाही शुरू कराने के लिए नेशनल हाईवे के अधिकारियों का आभार जताया है। मिर्जापुर से ईशान मिल्की की रिपोर्ट।